अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ रमीज मकसूद और आप देख रहे हैं आराम किचन। जी फ्रेंड, अल्लाह के करम और शुक्र फजल के साथ माह रमजान का महीना होने लगा है शुरू। इस खुशी में आज मैं आपसे चिकन पकौड़ों की रेसिपी शेयर करूंगा। माह रमजान में हर घर में पकौड़े आलू वाले बेसन वाले बनते हैं, मगर चिकन वाले नहीं बनते होंगे। आज मैं आपसे चिकन पकौड़ों की रेसिपी शेयर करूंगा। चिकन पकौड़े मैं कैसे बनाता हूँ, उनमें किन किन चीजों की जरूरत है, चलिए मेरे साथ मैं आपको दिखाता हूँ। जी फ्रेंड, 250 ग्राम मैंने बेसन लिया है, 250 ग्राम मैंने चिकन लिया था। इसे मैंने अच्छी तरह बॉईल करके इसके रेशे बना लिए हैं मोटे मोटे। आपने बारीक नहीं करने, इस शेप में करने, आपने इतने मोटे होने चाहिए। थोड़ा सा धनिया लिया है मैंने, 4 अदद हरी मिर्च, 1 अदद प्याज दरमियानी साइज का, इसे भी मैंने काट लिया है, और हरी मिर्च को भी मैंने काट लिया है। स्पाइसेस में मैंने लिया है मैंने 1 चाय का चम्मच सूखा धनिया, 1 चाय का चम्मच अनारदाना, 1 चाय का चम्मच लाल मिर्च, 1 चाय का चम्मच दड़ा मिर्च कुटी हुई लाल मिर्च, 1 चाय का चम्मच नमक। पकौड़ों में जो पानी इस्तेमाल होगा वो यखनी इस्तेमाल होगी। चिकन को जो मैं बॉईल किया था ये उसी की यखनी है। चलिए हम चलते हैं अब अपनी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले चिकन जाएगा, हरी मिर्च, धनिया, प्याज, ये स्पाइसेस जो मैं बताएं आपको। इन सब चीजों को पहले आपने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह मिक्स करना है आपने। माह रमजान का महीना शुरू होने लगा है, मुझे तो बहुत खुशी है। मैं और भी मजीद रेसिपी रमजान के मुतालिक आपसे शेयर करूंगा। मैं अच्छी तरह मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें पानी जाएगा जो मैंने यखनी बनाई थी, थोड़ा थोड़ा शामिल करना है आपने। अब इसे मैं अच्छी तरह मिक्स करके फिर मैं आपसे मिलता हूँ। इसे मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। इसमें 1 कप यखनी गई है। ज़्यादा पानी आपने शामिल नहीं करना, ना ज़्यादा ये थिक होना चाहिए, ना ज़्यादा ये लिक्विड होना चाहिए। अब इन्हें मैं फ्राई करूँगा। जी फ्रेंड, कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है, इसे गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ऑयल गर्म होता है फिर मैं पकौड़ों को फ्राई करूँगा। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, अब मैं पकौड़ों को फ्राई करने लगा हूँ। बिस्मिल्लाह। पकौड़े जो से हैं वो ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई होते, स्लो आंच पे ये फ्राई होते हैं। पकौड़े हमारे फ्राई हो रहे हैं। माह रमज़ान स्पेशल चिकन पकौड़े। अगर फ्रेंड आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन को दबा दें ताकि मेरी तमाम वीडियो आप तक आसानी तरीके से पहुंच सकें। ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। हर घर में पकोड़े बनते हैं माह रमज़ान में। मैं और भी मज़ीद रेसिपी आपसे शेयर करूंगा। मैं अल्हम्दुलिल्लाह पकोड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब बाकी का जो मिक्सर पड़ा हुआ है उसे भी मैं फ्राई कर लूँगा। अब बाकी का जो मिक्सर बचा हुआ है उसे हम फ्राई कर लेंगे।
पकोड़े शामिल करके आपने इन्हें फ़ौरन नहीं हिलाना, वरना ये टूट जाएंगे, ये ख़राब हो जाएंगे। 1-2 मिनट बाद आपने इन्हें चेक करना है और हिलाना है। ये बहुत ही मज़ेदार पकोड़े बनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये भी हमारे फ्राई हो चुके हैं, इन्हें भी अब मैं निकाल लूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह पकोड़े बनके हमारे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। ये माह रमज़ान स्पेशल रेसिपी आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ, चिकन के पकोड़े। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन बटन को दबा दें ताकि मेरी तमाम वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। मेरी अगली वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।